हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है सौरभ। स्वागत है आपका चैनल एग्जाम गाइड में। तो हमने परसेंटेज लेक्चर स्टार्ट किया था, परसेंटेज का सीरीज चल रहा है, तो इसी लेक्चर को हम आगे बढ़ाते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। ये कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। एसएससी, आईपीएस क्लर्क, आईपीएस पीओ, कैनरा बैंक पीओ, तो बैंक, एसएससी सब एग्जाम में पूछे जाते हैं, एमटीएस, एलडीसी, रेलवे। तो बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को देखिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो बोलता है, इन एन होटल 60% हैड वेजिटेरियन लंच। किसी होटल में 60% जो पर्सन है वो वेजिटेरियन लंच लेना चाहते हैं, 30% जो है वो नॉन वेजिटेरियन, 30% नॉन वेजिटेरियन लंच लेना चाहते हैं, और दोनों तरह के लंच जो पसंद करते हैं वो है 15%। तो ऐसे पर्सन निकालिए जो ना तो वेजिटेरियन पसंद करते हैं ना तो नॉन वेजिटेरियन पसंद करते हैं। तो ये सेट थ्योरी का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल मेथड होता है इसको बनाने का, बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। देखिए क्या करते हैं। देखिए दो तरह के लोग हैं, एक वेजिटेरियन एक है नॉन वेजिटेरियन। क्लियर है? एक वेजिटेरियन एक नॉन वेजिटेरियन। ये वाला जो पोर्शन होता है, ये पोर्शन होता है बोथ का, ये पोर्शन होता है बोथ का। इसमें वेजिटेरियन भी आ गए और नॉन वेजिटेरियन भी आ गए। ये पूरा जो पोर्शन है यहां से यहां तक, ये पोर्शन होता है वेजिटेरियन का, और ये जो पोर्शन होता है ये होता है नॉन वेजिटेरियन का। ठीक है, ये पोर्शन होता है नॉन वेजिटेरियन का। तो वैल्यू पुट करिए। देखिए जो बोथ पर्सन है वो कितने हैं, 15%। तो ये आपका कितना हो गया वैल्यू 15, ये आपका कितना हो गया 15%, ये बोथ का है। अब जो वेजिटेरियन वाले हैं वो 60% है। तो देखिए 15 तो यहाँ ऑलरेडी हो चुका, 16 है, तो यहाँ कितना हो जाएगा 45। ये टोटल मिला के कितना हो गया 60। ये हो गया आपका वेजिटेरियन, 45 15 60 हो गया, ये मिला के हो गया वेजिटेरियन। दूसरा देखिए जो नॉन वेजिटेरियन है वो 30%। तो 15 तो यहाँ ऑलरेडी आ चुका है, तो 13 माइनस 15 15, तो ये टोटल मिला के हो गया 30%। तो 30% हो गया नॉन वेजिटेरियन, ये हो गया 15 बोथ, और ये 60 हो गया वेजिटेरियन। तो आप निकाल लीजिए कि कितना परसेंटेज यहाँ हुआ। तो 45 और 15 60, 60 और 15 75%। तो 75% ऐसे लोग हैं जो या तो वेजिटेरियन या फिर नॉन वेजिटेरियन खाना पसंद करते हैं। लेकिन आपसे पूछा क्या है कि जो दोनों में से कुछ भी पसंद नहीं करते हैं। तो ऐसे लोग कितने हो गए 25%। ऐसे लोग कितने हो गए 25%। क्लियर है? जो दूसरा क्वेश्चन में सिमिलरली उसी तरह का है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ट्राई कीजिए। इन एन एग्जाम 40% ऑफ स्टूडेंट फेल्ड इन मैथ्स। मैथ्स में कितने स्टूडेंट फेल किए 40%। तो यहाँ पे आप मैथ्स का एक सर्कल बनाइए, और दूसरा जो सर्कल है वो फिजिक्स का है। तो ये फिजिक्स का, ये हो गया आपका मैथ्स, ये हो गया फिजिक्स, ये हो गया बोथ के लिए, ये हो गया बोथ के लिए। तो मैथ्स में कितने फेल किए हैं 40%, और 20% फेल किए फिजिक्स में, एंड 10% फेल इन बोथ। तो पहले आप बोथ वाला भर लीजिए। 10% किस फेल किए हैं, दोनों बोथ में। तो 10% हो गया बोथ। अब 40% है जो मैथ में फेल किए हैं। तो 40 फेल किए, 10 यहाँ ऑलरेडी हो गया, तो यहाँ कितना हो गया 30, 30 10 40, ये हो गया आपको मैथ्स में फेल। फिर फिजिक्स में कितने फेल किए 20%। तो 10 तो यहाँ ऑलरेडी फेल है, 20 माइनस 10 10%, 10 10 20 20% फेल किए फिजिक्स में। टोटल कितने फेल किए निकाल लीजिए, 30 प्लस 10 प्लस 10 कितना हो गया 30 प्लस 10 प्लस 10 हो गया आपका 50। मतलब 50% है जो या तो मैथ में फेल किए हैं, मैथ में फेल किए या फिजिक्स में फेल किए या दोनों में फेल किए हैं। अब आपसे पूछा है कि हु पास्ड इन बोथ सब्जेक्ट। बिल्कुल, टोटल 100 स्टूडेंट होते हैं, आपको पता है 100 माइनस 50, तो आंसर होगा कितना 50%। क्लियर है? सेम टाइप के दोनों क्वेश्चन थे, बहुत इजी क्वेश्चन था। एक दूसरा क्वेश्चन और लेते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है, इन अ सर्टेन ऑफिस 72% ऑफ वर्कर्स प्रीफर्स टी। चाय पसंद करने वाले कितने लोग हैं 72%। सभी लोग चाय पीते हैं, सही बात। चाय पीने वाले कितने हैं 72%, और 44% प्रीफर करते हैं कॉफी। कॉफी पीने वाले बहुत लोग हैं, कितने हैं 44%, और दोनों पीने वाले हैं वो है 40। यहाँ देखिए नंबर में दिया है, वैल्यू किस में दिया है, नंबर में दिया है। ठीक है, यहाँ चीज को ध्यान रखिए। अब आपसे पूछ रहा है कि टोटल नंबर ऑफ वर्कर्स कितने हैं उस ऑफिस में, टोटल नंबर ऑफ वर्कर्स उस ऑफिस में कितने हैं। क्वेश्चन में गौर कीजिए। पहले निकाल लीजिए 72% चाय पीने वाले प्लस 44% कॉफी पीने वाले, जोड़िए 4 2 6 7 4 11, मतलब 116% हो गया। लेकिन आपको पता है कि टोटल जो होते हैं वो 100% ही होते हैं, तो ये 16% क्या है एक्स्ट्रा है, मतलब यही 16% है जो क्या करते हैं दोनों पसंद करते हैं। तो 16% इक्वल टू कितना हो गया
40, बस दोनों पसंद करने वाले कितने हैं 40। सॉल्व कीजिए, आपको निकालना 100%, तो 100% कितना हो गया 40/16 इंटू 100, काटिए 4 4 जा 16, 4 10 जा 40, 4 25 जा 100, तो आंसर हो गया 250। तो 250% जो है वो टोटल वर्कर्स हैं। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन के हमने बहुत सारे पहलू देखे, 3 क्वेश्चन अभी और है, वीडियो को देखते रहिए। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी 4th क्वेश्चन वो है, इन एन एग्जामिनेशन 70% ऑफ कैंडिडेट्स पास्ड इन इंग्लिश। इंग्लिश में पास करने वाले कितने हैं 70%। 80% पास्ड इन मैथ, मैथ में पास करने वाले कितने हैं 80%, ठीक है। और 10% फेल्ड इन बोथ सब्जेक्ट। देखिए यहाँ उल्टा दिया हुआ है, यहाँ फेल्ड दिया हुआ है, ठीक है। 10% फेल्ड इन बोथ। तो इस तरह के क्वेश्चन कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। तो टोटल कैंडिडेट्स अपने आप में 100 होते हैं, आप सभी को पता है। 100 में से 10% जो क्या किए फेल कर गए बोथ में, मतलब अब पास करने वाले कितने बचे 90%। ये जो 90% नंबर है ये किसी ना किसी सब्जेक्ट में पास है, मतलब ये फेल नहीं किए हैं, क्योंकि 10% दोनों में फेल किए थे। तो 90% है वो पास करने वाले हो गए दोनों सब्जेक्ट में, या फिर किसी ना किसी एक सब्जेक्ट में दोनों पास करने वाले हो गए। अब देखिए 70% पास है किसमें इंग्लिश में, 70% पास है किसमें इंग्लिश में, प्लस 80% पास है किसमें मैथ्स में। 80 70 कितना हो गया 150%। 150% पास हो गए। अब देखिए 90 से कितना ज्यादा है 60 ज्यादा है, मतलब 60% जो है वो दोनों में पास करने वाले हैं। 60% जो है वो दोनों में पास करने वाले हैं। तो 60% इक्वल टू कितना हो गया 144। 60% इक्वल टू कितना हो गया 144। काट दीजिए, आपको निकालना है टोटल, तो माने आपको निकालना है 100%। 100% निकालिए 144/60 इंटू 100, ये जीरो से ये जीरो, 6 2 12, 6 4 24, तो हो गया आंसर 240। मतलब 240 जो है टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स है। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसमें यहाँ लिख दिया है 10% जो है दोनों में फेल है, तो आप 100 में पहले 10 माइनस कर दीजिए, 90% आ गया। मतलब ये जो है किसी ना किसी सब्जेक्ट में पास है, जो 10% फेल वाले बाहर निकल गए। अब दोनों को तोड़िए, 70 और 80 कितना हो गया 150। 150 मतलब ये 90 से कितना ज्यादा है 60 ज्यादा है, मतलब 60% ऐसे हैं जो दोनों में पास थे, इसलिए ये ज्यादा हो रहा है। तो दोनों का वैल्यू कितना दिया हुआ है 60% इक्वल टू 144, तो 100% निकाल दीजिए, हो गया आंसर 240। आइए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। इन एन एग्जाम 60% ऑफ कैंडिडेट पास्ड इन इंग्लिश एंड 70% पास्ड इन मैथ। 70% पास्ड इन मैथ, 70% पास्ड इन मैथ। 60% आपके पास हुए इंग्लिश में, 70% पास हुए मैथ में। 20% फेल्ड इन बोथ, तो 20% फेल्ड इन बोथ। देखिए फिर से यहाँ फेल्ड दिया है, यहाँ पास की बात करा था और यहाँ 20% फेल बोथ दिया है। तो टोटल अपने आप में 100 होता है, तो 100% में 20% तो फेल वाले निकाल दीजिए, बचा कितना 80%। तो 80% वाले जो है ये दोनों या फिर किसी ना किसी सब्जेक्ट में पास है, तो ये पास वाला मेरा पास नंबर मिल गया 80%। हम 20% बाहर निकाल दिए, ठीक है। अब आइए बात करते हैं 60% किसमें इंग्लिश में, 70% किसमें मैथ में, तो दोनों मिला कितना हो गया 130%। मतलब 130% जो क्या है वो पास है, लेकिन ये क्या है ज्यादा है, कितना 80 से कितना ज्यादा है 50% ज्यादा है। कितना ज्यादा है 50%। मतलब 50% क्या थे दोनों पास करने वाले थे, और जो दोनों पास करने वाले हैं कैंडिडेट उनका मार्क्स कितना, उनका नंबर कितना है 2500 है। काटिए 5 से ये 5 5 25 0, आपको निकालना कितना है टोटल, तो टोटल कितना 100 से इंटू करिए, हो गया 5000, तो आंसर आया 5000। क्लियर है? कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्वेश्चन में, ठीक है। इन एग्जामिनेशन 60% जो है इंग्लिश में पास है, 70% मैथ में पास है, और 20% जो है दोनों में फेल है। यहाँ पास रहता तो ये क्वेश्चन टाइप 1 हो जाता, लेकिन यहाँ पे क्या है फेल है, तो फेल वाला पहले निकाल लीजिए, हो गया 80%। 80% दोनों में से किसी ना किसी में पास है। 60 + 70 हो गया 130, 130% हो गया, और 80 में से कितना आया 50%, तो 50% इक्वल टू हो गया 2500। 50 से कितना हो गया 2500, आप 100% निकाल लीजिए, आंसर हो गया 5000। क्लियर है? 6 है, इन एन ग्रुप ऑफ स्टूडेंट 70% स्पीक इन इंग्लिश। 70% क्या बोलते हैं 70% बोलते हैं आपका इंग्लिश। 70% कितने को क्या बोलते हैं इंग्लिश। 65% बोलते हैं हिंदी, 65% बोलते हैं हिंदी, और 27% ऑफ देम कांट स्पीक एनी ऑफ द टू लैंग्वेज। सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है। 100 में से माइनस कर लीजिए 27%, बचा कितना 70,
3%। 100 में से माइनस कर लिए 27% बचा कितना 73%। मतलब 73% है वो दोनों में से कोई ना कोई एक लैंग्वेज बोलते हैं या फिर दोनों बोलते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए 70% बोलने वाले कितने हैं, इंग्लिश बोलने वाले 70% है और हिंदी बोलने वाले कितने हैं 65%। दोनों को जोड़िए कितना हो गया 70 60 135%। अब 135% दोनों बोलने वाले हैं तो ये कितना ज्यादा है, दोनों को माइनस कीजिए। 5 में 3 गया 2, 13 गया 6। तो 60% ऐसे पर्सन है जो क्या बोलते हैं दोनों लैंग्वेज बोलते हैं। 62% ऐसे लोग हैं जो दोनों लैंग्वेज बोलते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत इजी लेवल के क्वेश्चन है ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर है। क्वेश्चन के टाइप को आप समझते चलिए, बनाते चलिए। इस तरह के जितने भी क्वेश्चन है आप बना जाइए, कोई बुक आप प्रेफर कर सकते हैं। इस तरह जितने भी क्वेश्चन है बना जाइए, कोई में आप डाउट हो तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।